आज हमारे गांव में बहुत तेज बारिश भई है, बहुत तेज बारिश। गले ये पासा बाजार और ये तना बारिश जोर से जबरदस्त बारिश कि मजा आ गई। जैसे ने भगवान बारिश ना करत रहो वैसे ने आज बारिश खूब जम के कैला। हम तो पासे में भीज गए है लेकिन सूख गए। देखा पंखा किए सुखवा ले अब जाते के निकाले चेंज करे। कैसे कि हमके फेसबुक पर लाइव आवे के रहा, यही वजह से हम निकलनी ना है, टाइम हमारे खिलाफ होत रहा। बाकी फेसबुक पर तो हम लोग हमारा फेसबुक आईडी है सीमा चौहान, तो फेसबुक आईडी पर जाके थोड़ा हमके सपोर्ट करा लो, हमके सपोर्ट को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। बाकी इंस्टाग्राम पर तो हमारे वीडियो वायरल जा रहे,